नहीं रहे किसानों के हर दिल आवाज आत्मा। अध्यक्ष अंजनी कुमार यादव। खगड़िया जिला के परबत्ता प्रखंड अंतर्गत लगार पंचायत के बड़ी लगार गांव निवासी राजद के वरिष्ठ नेता सह प्रखंड आत्मा अध्यक्ष अंजनी कुमार यादव का निधन हृदय गति रुक जाने के कारण गुरुवार को भागलपुर के किसी निजी अस्पताल में हो गया। जानकारी के अनुसार वे करीबन 56 वर्ष के थे, जिन्होंने अपने जीवन की ज्यादातर समय सामाजिक सेवा में दिया। वहीं इसकी जानकारी देते हुए प्रखंड के अध्यक्ष अखिलेश्वर दास ने बताया कि अंजनी कुमार यादव की तबीयत बीते बुधवार को अचानक तबीयत खराब हो गई थी, जिसके कारण तुरंत परिजनों द्वारा उसे स्थानीय चिकित्सकों से दिखाया गया। इसके बावजूद भी सुधार नहीं होने पर उन्हें भागलपुर ले जाया गया, जहां इलाज के दौरान ही गुरुवार को उनकी मौत हो गई। आत्मा अध्यक्ष अंजनी कुमार यादव के निधन की खबर सुनकर राजद पार्टी के समस्त कार्यकर्ताओं में शोक की लहर फैल गई है। यद्यपि उनके पार्थिव शरीर को भागलपुर से उनके पैतृक गांव लाने के बाद उनके पूरे गांव में कोहराम मची हुई है, किंतु प्रखंड क्षेत्र समेत जिले के कई राजद कार्यकर्ता उनके आवास की ओर कूच कर रहे हैं। शेष आइए जानते हैं क्या कुछ कहते हैं उनके परिजन व समर्थक। क्या नाम हुआ आपका? नागेश्वर यादव। और ये कैसे घर हो गई, इनकी निधन कैसे हो गई? संविधान तो बना के बीमार है, बात वगैरह कुछ गिर है, अचानक बनेगा हार्ट कर गया, हार्ट अटैक हो गया। जी हाँ। तो क्या नाम हुआ? कौन लगते हैं इनके आप? भाई लगते हैं। हाँ नहीं, इनका कैसे देहांत हो गया? इसका एक के कारण इसका तबीयत बिगड़ गया, उसके बाद ही दर्द के चलते बेचैनी से। दीदी इनके बारे में कुछ बताइए। बहुत अच्छा आदमी थे, सबका भलाई करते थे, सबका सहायता करते थे, करते करते अपने चल बस। क्या नाम हो सर? निशांत कुमार। और इनके बारे में क्या कुछ जानते हैं आप? ये प्रखंड आत्मा के अध्यक्ष थे और राष्ट्रीय जनता दल से इन्होंने आजीवन जुड़े रहे। समाज सेवा के लिए इन्होंने काम किया, दलितों, वंचितों, शोषितों, पिछड़ों, किसानों और सारे वर्ग के लोगों के लिए न केवल समाज में इन्होंने सबको ऊंचा दर्जा दिया, बल्कि सबों के लिए सम्मान किया। और सबसे बड़ी इनकी विशेषता ये थी कि ये स्वाभिमान से कभी समझौता नहीं करते थे। हमारे प्रखंड में राष्ट्रीय जनता दल में अनेक नेता आए और विचारधारा के साथ समझौता करके चले गए, लेकिन इन्होंने चट्टानी विचारधारा के साथ लंबे समय तक खड़े रहे। और आज भी जब राष्ट्रीय जनता दल का प्रवक्ता में लगभग एक कमज़ोर स्थिति में है, उसके बावजूद इन्होंने चट्टानी रूप में खड़े रहे। नाम आपका? मेरा नाम सुबोध कुमार यादव है। इनके कौन लगते हैं आप? मेरे छोटे भाई। अच्छा, इनके बारे में क्या कुछ जानते हैं आप सर? इनके बारे में यही जानते हैं कि आजीवन हर इंसान का सेवा करते रहे, राष्ट्रीय जनता दल में जुड़े रहे और जो भी इंसान इनको कहते थे रात और दिन उसी समय तुरंत ही चल देते थे, सबका सहायता करते थे। ये अब तक शादी भी नहीं किए और जिंदगी भर सेवा ही करते रहे। इनका देहांत कैसे हो गया, निधन? देहांत हमारे गांव में मेला लगता है जी। 2 राती मेला में सेवा किए, रात भर उजगी किए, व्यवस्था किए, नाटक ड्रामा था जी। और दूसरी रात जब ये घर आए जी। तो इनको बेचैनी हुआ, छाती में दर्द हुआ, डॉक्टर से इलाज किए, फिर इसको भागलपुर ले गए, वहाँ इनको ऑक्सीजन लगा, लेकिन ये नहीं समझ सके।